ये है दुनिया की सबसे खतरनाक सड़क, क्योंकि यहाँ इतनी मजबूत सिक्योरिटी कार चेकिंग मशीन लगाई गई है कि यहाँ से गाड़ी चोरी करना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन। जो चोर गाड़ी को चुरा कर ले जाती है, उस गाड़ी को मशीन पापड़े बना देती है। लेकिन कौन सी गाड़ी चोरी की है, चलिए देखते हैं। लगता है यही गाड़ी चोरी की है। इसकी तो आज पापड़े बनेगा, पर उसे देखने से पहले। बेटा, मुझे इग्नोर मत करना, क्योंकि मैं तुम्हारे मुसीबत से सुरक्षित रक्षा करता हूँ। अगर तुम सच में मुझसे दिल से प्यार करती हो तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और जाते जाते एक बार मेरी नाम ले लेना।